दोस्तों एक बंदे ने कमेंट्स में कहा नीशू देशवाल, नीशू देशवाल, नीशू देशवाल। ये क्या है नीशू देशवाल? अगर नीशू देशवाल के इतने सच्चे फैंस हैं तो उनको एक चैलेंज देता हूँ। अगर नीशू देशवाल के फैंस में इतनी औकात है तो इस वीडियो में 10,000 लाइक और 1,000 कमेंट्स करके दिखाएं, सब औकात पता चल जाएगा। तो दोस्तों इस बंदे ने नीशू भाई के बारे में इतना गलत सलत बोला, आप लोग दिखा दो अपनी पावर नीशू को जिताने के लिए। तो दोस्तों आपसे निवेदन है, उसने 10,000 लाइक के लिए बोला है तो आप लोग 20,000 लाइक कर दो और 1,000 कमेंट्स बोला है तो 2,000 कमेंट्स कर दो और दिखा दो